आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार चिकन नगेट। सबसे पहले बोनलेस चिकन ले लेंगे एंड इनको आप क्यूब्स में काट लें। फिर ब्रेड लेंगे, आप इनको किनारों में जो है ग्राइंड कर लेंगे। चिकन लेंगे, ऐड करेंगे लाल मिर्च, नमक, काली मिर्च, साथ ही ग्राइंड की हुई ब्रेड जो है वो डाल देंगे और इसमें डाल देंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। साथ ही इन सबको अगेन से ग्राइंड कर लें। फिर इसमें ऐड कर दें सोया सॉस से इसको मिक्स कर लेंगे एंड इसको निकाल लेंगे। इसी मिक्सचर को हम बेलेंगे और छोटी छोटी शेप्स जो है वो बना लेंगे। आप अपनी मर्जी के मुताबिक कोई भी शेप जो है आप इसको दे सकते हैं। फिर कढ़ाई लेंगे, कुकिंग ऑयल ऐड करेंगे, फिर एग लेंगे, एग और चिकन को एग में डिप करेंगे, फिर ब्रेड क्रम्स में डिप करेंगे और ऑयल में डाल के हल्का गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो तैयार है बहुत ही मज़ेदार चिकन नगेट्स।